here. We talked about the three segments. The whole GPS system is composed of three segments. एक है space segment, दूसरा है ground segment और control segment, तीसरा है user segment. इन तीनों को मिलाकर के पूरा GPS system बनता है. Space segment के बारे में समझ लिया, it consists of the satellites, उनकी movement, उनके height, उनका trajectory, number of them, orbits, इसके बारे में हमने बात किया. All these satellites are transmitting some signal for the user. They are also transmitting signal for their own monitoring itself. So whatever they are transmitting is what we use and fix our position. So kal ke baat karte hue, we had seen that come across some terms like ephemeris, almanac, pseudo random codes. These are the materials which is or the information which is transmitted by the satellite, which is used by the GPS receiver, you and I, to fix our position. But what they are going to transmit has to be given by the ground-based stations uploaded to the satellite. So uske liye humne dekha ki control segment is consisting of three components: ek master control station, there are multiple monitoring stations, and there are ground antennas. Monitoring stations are receiving signal from the satellite, passing it on to the MCS, master control station. Master control station will analyze the data, find out some faults, if anything is wrong. Those corrective signals will be sent to the satellite via ground antennas. So lastly humne pura map dekha tha kaun kahan kahan hai. So the next thing is, what is the carrier frequency of the satellites? Thodi si samajh humne li thi ki what is the meaning of carrier frequency in the radio communication system. Humne FM ki baat kari thi kal. So in radio communication there is a carrier frequency jis pe information aati hai. So there are two components in radio communication, the radio waves which is coming. One is carrier frequency, ghoda, and the information, the messenger. Ghoda information leke aata hai, ghoda information nahi. That means when we are listening to 98.3 or 95.38 or 102.6, Vivid Bharati 100.1, these are all carrier frequencies jisme information ek hi tarike ki aati hai, that is audio. FM radio mein hum sunte hain. Similarly, the signals which are coming from the satellite also must come on a carrier frequency, tabhi itna distance chal payega. And there are certain information on those carrier frequencies. So we'll go on the slide to talk about it. There are two kinds of carrier frequency transmitted by the satellites, known as L1 and L2. Let me open the file. We'll directly go there. Sardi ji kaam ho gaya. One moment, please. GPS. All right, sharing the screen now. तो ये कल यूजर सेगमेंट की लास्ट बात हुई थी. प्रिंसिपल और सेगमेंट्स के बारे में हमने पढ़ा था. कुछ रिव्यू क्वेश्चंस हैं सेल्फ असेसमेंट के लिए, आप पढ़िए ये क्वेश्चंस, देख लीजिए एक बार एंड सी इफ यू आर हैप्पी विद द क्वेश्चंस दैट यू कैन आंसर. अगर कोई नहीं तो अभी अभी ही पूछो, अभी क्लैरिफाई करो. ऑल गुड सर. ये क्वेश्चन है अबाउट व्हाट इज द प्रिंसिपल ऑफ जीपीएस. इसमें हम ट्रायल ऑपरेशन सीखेंगे, बाकी उसको मतलब डिफाइन कैसे करेंगे सर? हमने जैसे बड़ा पोजीशन वो दो से एक बनता है, फिर वो ऐसे उसमें हम तीन वाला बताएंगे या चार वाला बताएंगे, चार सैटेलाइट वाला कुछ भी बता सकते हो. मिनिमम इसको दोनों ही पॉइंट देखकर दे सकते हो कि इफ इट इज ऑन द वी रिक्वायर थ्री कोऑर्डिनेट्स देन फोर सैटेलाइट्स, टू कोऑर्डिनेट्स दैट इज लैटिट्यूड लोंगिट्यूड, देन मिनिमम थ्री सैटेलाइट्स विल बी रिक्वायर्ड. क्यों दिक्कत है उसमें? If you ask me how to write this answer, basically the principle of GPS is trilateration. Agar teen baat kar rahe hain to teen se kaam ho jayega because we are working on the surface basically. So here we can say that it works on the principle of trilateration, which is basically a receiver needs to have fixed location of three or four satellites or four reference stations and the ranges from it. Having obtained these two from the signals transmitted by these radio stations or reference stations, the computer in the receiver will do the mathematical calculation and give us the coordinates that is latitude, longitude and altitude. Bas itna kafi hai.
थोड़ा सा कंफ्यूजन ये आ रहा था, अभी हम डीजीपीएस के बारे में तो कोई बात नहीं कर रहे ना, जो करेक्शन हो रही है वो सिर्फ जीपीएस ही करके दे रहा है, मॉनिटर स्टेशन करके दे रहा है। नहीं, कहां तुम कंफ्यूज हो रहे हो, करेक्शन कहां हो रही है, जो भी करेक्शन वाला पार्ट है, करेक्शन कहां हो रही है इसमें, जो सैटेलाइट अगर वो मतलब कुछ गलत भी दे रहा है तो फिर वो मास्टर स्टेशन उसको मॉनिटर स्टेशन से देखिए और उसको करेक्ट कर रहा है, उसके बाद फिर हमारे पास इन्फॉर्मेशन आ रही है। अरे उससे आपको कुछ लेना देना नहीं है, जीपीएस रिसीवर अपना काम कर रहा है, आप होटल में जाते हैं, आपको खाना मिलता है, तो आप बात करते हैं क्या कि किचन में कौन मसाला डाल रहा है, कौन पानी ला रहा है, व्हाट आर यू कंसर्न विद, टेबल पे क्या आया, इस पे कंसर्न है ना। यस सर। और यू आर कंसर्न अबाउट किसको, सब्जी कौन लेकर के आएगा, चावल कौन लेकर आएगा, पानी कौन देगा, गैस कहाँ से आएगी, आर यू कंसर्न अबाउट दैट, रेस्टोरेंट का ये अपना प्रॉब्लम है, वो कैसे आपको खाना परोसेगा। यस सर, बट अगर कभी मतलब ओरल में पूछेगा क्वेश्चन तो इसलिए ज्यादा कंफ्यूज मत हो बाबू, कंफ्यूज मत हो, योर जॉब इज टू स्विच ऑन द रिसीवर, यू आर रिसीविंग द सिग्नल, इट इज गिविंग अ पोजीशन, दैट्स ऑल। व्हाट वी आर ट्राइंग टू से कि पीछे जो काम हो रहा है, यू आर अवेयर नाउ कि जो सिग्नल आपको मिल रही है वो कैसे सिग्नल सही मिलती है, क्योंकि एक सिस्टम है जो सैटेलाइट और ग्राउंड स्टेशन के साथ मिलकर टोटल काम कर रहा है, आपको जो सिग्नल मिलता है कोई भेजने वाला है, करेक्शन की क्या बात है इसमें, एमसीएस बंद हो जाएगा, आपको सिग्नल मिलना बंद हो जाएगा, डीजीपीएस कहां से उठा करके लेके आ जाएगा। ओके बोलो, प्रॉब्लम बताओ, फिर से बताओ अपना प्रॉब्लम। हो गया सर, मैं यही पूछ रहा था कि मतलब इस डीजीपीएस का कोई रोल नहीं है। अभी डीजीपीएस बात ही कहां हुई, दैट्स एंटायरली डिफरेंट सिस्टम, इसमें करेक्शन आपको मॉनिटर स्टेशन से आपको क्या लेना देना है बताइए, जो पूरा सिस्टम हमने बात किया सर, सैटेलाइट को कंट्रोल तो मॉनिटर स्टेशन ही कर रहा था रिमोटली, कंट्रोल नहीं कर रहा, नहीं कर रहा था कंट्रोल, इट इज जस्ट रिसीविंग सिग्नल्स एंड गिविंग टू द एमसीएस, बेसिकली मॉनिटर स्टेशन कुरियर कंपनी है, ला के दे दिया, ये लो जी आया है, चिट्ठी आई है, स्टेशन पर कंट्रोल कर रहा है ना सर। हाँ तो कर रहा है, अब इसमें क्या प्रॉब्लम है, जो मतलब मॉनिटर स्टेशन उसका ट्रैक रखता है उसकी पोजीशन ऑल्टीट्यूड, वो अपने ऑर्बिट में घूम रहा है सही से, अगर कुछ नहीं रख रहा है मॉनिटर स्टेशन, इज नॉट कीपिंग ट्रैक, ट्रैक एमसीएस रख रहा है कि ये सही एक जगह है कि नहीं। अगर आप, मैंने आपको एक कुरियर भेजा और कुरियर में भेजा कि एग्जाम वाला वाला दिन है, आपको एक इन्फॉर्मेशन भेजी, तो कुरियर कंपनी आपको बता रहा है कि किस दिन एग्जाम है, या मैं बता रहा हूँ सर, मैं कल नोट्स में पढ़ रहा था, इसमें सर ये भी है, द मॉनिटरिंग स्टेशन कीप अ ट्रैक ऑन द सैटेलाइट एंड एक्सचेंज द डाटा पासेस द इंफॉर्मेशन टू द एमसीएस। ट्रैक मतलब क्या, कि ऊपर जा रहा है तो देख रहा है कि हाँ जो जा रहा है तो सिग्नल रिसीव कर रहा है, जो रिसीव कर रहा है वो एमसीएस को दे रहा है। फिर से दूसरा एग्जांपल देता हूँ, आपने प्राइवेट डिटेक्टिव लगाया किसी के पीछे मान लीजिए, तो प्राइवेट डिटेक्टिव का क्या काम है कि जो जहां जहां जा रहा है, जिस जो सस्पेक्ट है जहां जहां जा रहा है उसकी खबर पीछे वाले को देगा ना, जो एम्प्लॉयर है उसका, ट्रैक तो डिटेक्टिव कर रहा है, लेकिन ये इन्फॉर्मेशन कब वो डिटेक्टिव क्या करेगा, वो जो डिटेक्टिव ट्रैक कर रहा है किसी को, वो एम्प्लॉयर के कहने पे कर रहा है ना, तो वो कहां गया, क्या किया, क्या किससे मिला, सब इन्फॉर्मेशन अपने एम्प्लॉयर को देगा या नहीं, और फिर एम्प्लॉयर को जो करना होगा करेगा। तो डोंट गेट कंफ्यूज, यू आर वेस्टिंग टाइम अननेसेसरली इन सो मेनी, आई मीन कैसे इसको बोले, keep limited to what we are talking about, DGPS ko utha karke leke aa gaye, not necessary. Okay, we go forward. So we were talking about the carrier frequency, all the satellites are navigating in the sky, there they are navigating in the six orbits, each of them having their own position, orbital movement, this with their orbital movement only we are able to find out ki abhi satellite kahan hai. So orbital information should be received by the GPS receiver. The GPS satellites are not transmitting their latitude, longitude, altitude per se. Apna position nahi bhej rahe. Apna orbital information bhej rahe. Us orbital information se derive karta hai receiver ki abhi wo kahan hai. Jaise maine aapko bata diya ki main Meerut ki taraf nikla hua hoon. Itne baje nikla. Itne speed se chal raha hoon. Abhi aapko pata chal jayega ki agar सब कुछ ट्रैफिक वगैरह नहीं है तो, जो कि आसमान में डेफिनेटली नहीं है, तो आपको पता चल जाएगा, अच्छा 15 मिनट हो गया आप यहाँ पहुंच गए, अच्छा 20 मिनट हो गया तो आप यहाँ पहुंच गए, बिकॉज आई हैव गिवन यू माय मूवमेंट इन्फॉर्मेशन, यू आर एबल टू अंडरस्टैंड एंड ऑब्टेन वेयर आई विल बी एट दिस मोमेंट। डेढ़ घंटा हो गया, एक सवा घंटा हो गया, तो आप मेरठ पहुंच गए होंगे। तो कॉन्स्टेंटली द सैटेलाइट्स आर ट्रांसमिटिंग देयर ऑर्बिटल इन्फॉर्मेशन, यूजिंग विच द जीपीएस रिसीवर इज एबल टू फाइंड आउट द लोकेशन ऑफ द सैटेलाइट्स। अगर चार सैटेलाइट्स से पोजीशन फिक्स ले रहा है तो चारों सैटेलाइट्स का अपना ऑर्बिटल इंफॉर्मेशन है, चारों सैटेलाइट्स की लोकेशन फिक्स हो जाएगी। दैट ऑर्बिटल इंफॉर्मेशन इज बेसिकली कंपोज्ड ऑफ
or contained in something called navigation message. So satellites basically एक navigation message transmit करते हैं. इस navigation message से उनका location पता चलता है. सब चीज को अगर concise करते हैं, छोटा करते हैं सारे statements को, तो each satellites are transmitting navigation message which contains orbital information of the satellites. Using this navigation message, the receiver is able to calculate their position at the time of position fix. Navigation message हो गया, एक तरह का information. Other message, other information is something called pseudo random codes. These pseudo random codes are of two types. One is precision code, other one is course acquisition code, CA code. Okay, चलो board पे चलते हैं. We'll talk about it in the on the board. दिख रहा पूरा? Are you able to see the board? Yes, sir. Yes, sir. All right. All right. So what we are saying? The satellites. Suppose this is a receiver here somewhere. In the sky, there are satellites. They are transmitting on two kinds of frequency. What we call carrier frequency. These are electromagnetic waves, radio waves, on which the information will come. The two frequencies or carrier frequencies are named as L1 and L2. These are the two carrier frequencies. Why L1? Because this is, these frequencies are in the L band frequency. जैसा आज में S band और X band आपने सुना है, वैसे ही L band होता है. Frequencies can be, उनके अलग अलग तरीके होते हैं उनको नाम देने के bands को. तो एक तरीका है MF, HF, VHF, UHF, ये सब तरीका है. दूसरा है कि उनको लेटर से इंडिकेट करते हैं, S band, X band, L band, E band, C band, KU band, ऐसा बहुत सारा band होता है. So these frequencies are L band. The frequency per se is 1575.42 megahertz. And L2 frequency is 1227.6 megahertz. These are the two carrier frequencies. इसका काम है सिग्नल यहां से यहां तक लेके आने का. घोड़ा है, बट घोड़े पे सामान क्या आएगा या मैसेज क्या आएगी? दैट इज द इंफॉर्मेशन. द इंफॉर्मेशन इज बेसिकली समथिंग कॉल्ड सूडो रैंडम कोड्स, और नहीं तो इस वैसे बात करते हैं. ओके, द इंफॉर्मेशन विच इज देयर ऑन L1 इज समथिंग कॉल्ड CA कोड, something called P code, and something called navigation message. So these are the data which is transmitted on L1 frequency: course acquisition code, precision code, and navigation message. The data transmitted on L2, there is only P code and navigation message. सर ये इंफॉर्मेशन कौन सी रहेगी, ये चेंज नहीं होगी? क्या हुआ क्या हुआ सर? ये जो इंफॉर्मेशन रिसीव हो रही है, हाँ, जो आपको ट्रांसमिट हो रही है कोड वगैरह नेविगेशन मैसेज, ये सभी कांस्टेंट रहेंगे, ये चेंज नहीं होगी? जो MCS है, MCS थ्रू द ग्राउंड एंटेनास, यही सब सारी चीजें पे इसको अपलोड करता है. और अगर जो चेंज होनी है तो वो ये डिसाइड करेगा कि क्या चेंज होनी है नहीं होनी. हमें सिर्फ ये मालूम है कि ये जो आ रहा है मेरे लिए यही ठीक है, और इसी को यूज करते हुए मैं अपना पोजीशन फिक्स करता हूँ. अब फिर दूसरी तरफ लेके जाओगे, बहुत बार MCS जानबूझ के गलत चीज भेजता है, जानबूझ के ये गलत इंफॉर्मेशन भेजता है मेरे रिसीवर को, जो मेरा रिसीवर है उसको गलत इंफॉर्मेशन भेजता है ताकि मेरा पोजीशन सही नहीं मिले, इधर उधर मिले. समथिंग कॉल्ड सेलेक्टिव अवेलेबिलिटी. लेकिन वो अभी बंद है, वो चीज हटा दी गई है. वो गलत चीज जो पहले ट्रांसमिट करता था, जिससे मुझको गलत पोजीशन मिलती थी, 50 मीटर इधर उधर हो जा सकता. दैट इज स्टॉप सिंस 2000.
बिल क्लिंटन के एडमिनिस्ट्रेशन ने उसको बंद कर दिया कि नहीं ये नहीं करना है, वी विल बी ट्रांसमिटिंग जस्ट द राइट काइंड ऑफ इंफॉर्मेशन ओनली. तो गलत सही अब हम ज्यादा नहीं बात कर रहे हैं, वी आर जस्ट टॉकिंग दैट जो भी ये ट्रांसमिट कर रहा है दैट इज सप्लाइड बाय द एमसीएस थ्रू द ग्राउंड एंटेनास. बट क्या गलत है नहीं है वो इनपुट्स किससे लेता है, वो किससे इनपुट लेता है, ये सब सही है या नहीं, सारे सैटेलाइट ठीक है या नहीं, मॉनिटरिंग स्टेशन पर, मॉनिटरिंग स्टेशन जो सारे सैटेलाइट जो जहां है उनको ट्रैक कर रहा है, उसकी इंफॉर्मेशन एमसीएस को दे रहा है, एमसीएस कैलकुलेट करेगा कि सब ठीक है या गलत है, कुछ जो चेंजेस है उसके हिसाब से थ्रू ग्राउंड एंटेनास सिस्टम अपलोड कर देगा डेटा. अब हमें मिल रहा है ये सारी चीजें आ रही है. नाउ वी आर थिंकिंग दैट दिस इज व्हाट वी रिक्वायर एंड दिस इज जस्ट करेक्ट. सो देयर आर टू फ्रीक्वेंसीज, सम ऑफ द रिसीवर्स आर सिंगल फ्रीक्वेंसी, सम रिसीवर्स आर डुअल फ्रीक्वेंसी. मतलब कुछ रिसीवर्स दोनों फ्रीक्वेंसी पे काम करते हैं, कुछ रिसीवर सिर्फ एक फ्रीक्वेंसी पे काम करते हैं, विच इज L1. दिस इज यूज्ड बाय द सिविलियंस एंड डुअल फ्रीक्वेंसी जनरली यूज्ड बाय डिफेंसर्स. व्हाई? नॉर्मल अंडरस्टैंडिंग होगी कि सिविलियंस वो स्टैंडर्ड चाहिए पोजिशन 10-5 मीटर इधर उधर हो गया तो ठीक है, बट डिफेंस सर्विसेज दे रिक्वायर मोर प्रिसाइज काइंड ऑफ पोजिशन. सो वन मेथड इज क्यों कैसे वो बाद में देखेंगे. वन मेथड टू इंप्रूव द एक्यूरेसी इज यूजिंग टू फ्रीक्वेंसीज, अनदर मेथड इज यूजिंग टू काइंड ऑफ कोड. दैट मीन्स डिफेंस सर्विसेज आर यूजिंग टू फ्रीक्वेंसीज एंड टू टाइप्स ऑफ कोड, बट सिविलियंस यूज ओनली वन फ्रीक्वेंसी एंड वन कोड ओनली. बेसिकली ये कोड जो है ये रेंज के लिए होता है, रेंज कैलकुलेट करने के लिए होता है सैटेलाइट का. दो दो फ्रीक्वेंसी और दो दो कोड यूज करते हैं तो रेंज एक्यूरेसी सही होती, अगर रेंज सही होगा तो पोजीशन भी सही होगा, अगर रेंज सही नहीं तो पोजीशन सही नहीं. अगर कुतुब मीनार से मैंने कहा कि मैं एरियल डिस्टेंस जो है कुतुब मीनार से वो 19 किलोमीटर है, 19.6 किलोमीटर है, 19.6 किलोमीटर, इफ दैट रेंज इज करेक्ट देन द पोजीशन लाइन इज पासिंग थ्रू मी, मैं उसी पोजीशन लाइन पर. लेकिन अगर 19 किलोमीटर ही हुआ तो वो लाइन उस तरफ से होगी, थोड़ा 600 मीटर आगे से होगा, तो मेरा पोजीशन वहां पे बताए. सो रेंज मस्ट बी एक्यूरेट फॉर गेटिंग राइट पोजीशन एंड यूजिंग टू फ्रीक्वेंसीज एंड टू कोड्स हेल्प गेटिंग दैट एक्यूरेट पोजीशन. दैट इज व्हाई द नेम आल्सो प्रिसीजन कोड. CA स्टैंड फॉर CORC. दिस स्पेलिंग यू कैन सी इज नॉट CORC, sometimes yahan pe s likhte hain, but CORSE or C. What is the meaning of this? Coarse, rough. This is a coarse surface, wall is a coarse surface, this board is a fine surface. So this is coarse, matlab rough hai. Precision means fine. So that name itself is indicative of the types of service that it will provide. These two together are known as pseudo random codes. Both are pseudo random codes. That means using pseudo random codes, the GPS receiver is able to fix the position. Fix the range. पहले range इससे मिलेगा. Navigation message से location मिलेगी. दो चीज मिल गया तो trial attraction करके X Y Z निकाल दे. So what did we understand just now? There are two frequencies, L1, L2. L1 में there is pseudo random code which are two types, CA code and P code. Pseudo random codes are two types, and the navigation message. L1 पे ये pseudo random code आते हैं which are two types and navigation message. On L2 there is only the PRC or pseudo random code is the P code and navigation message. This single frequency user, receiver, is using this, the civilians are using this, while the defense services are using both the types of code. We will talk about the details of navigation message also, ki isme kya hota hai. We will talk about what are these codes and how these codes are used for calculating the range. Aage aayega. अभी तक क्लियर है या नहीं जो अभी हमने बात करी. समराइज करके देखो अपने दिमाग में कि व्हाट वी हैव जस्ट टॉक्ड अबाउट. ट्राई टू कॉन्क्रीटाइज योर अंडरस्टैंडिंग
about the carrier frequency and the data transmitted. तो सर L2 जो है स्पेशली डिफेंस पर्सनल यूज करेंगे ना सर? यस, हम नहीं करते. हमारा जो IMO के रिक्वायरमेंट के हिसाब से द शिप ऑन GPS रिसीवर शैल बी एबल टू वर्क ऑन L1. दैट्स IMO रिक्वायरमेंट. आपको सिर्फ इस पे काम करना है, जरूर करना चाहिए. ऑफ कोर्स IMO की ये भी रिक्वायरमेंट है कि GLONASS के सैटेलाइट से भी कर सके तो GLONASS की भी फ्रीक्वेंसी रिसीव करनी हो, उसमें भी उनकी कुछ अलग फ्रीक्वेंसी होती है. तो GPS रिसीवर ऑन बोर्ड शिप शुड बी एबल टू रिसीव GLONASS सिग्नल्स आल्सो. उसको अभी हम बात नहीं कर रहे हैं, उसको हम साइड रखते हैं. ठीक है, याद ठीक? Yes sir. Okay. Now, the navigation messages में क्या-क्या होता है? ये navigation messages consisting of something kind clock, direction signals, something called almanac, and something called ephemeris. ये तीनों words पहले अपने discussion में देखा है. जब हम स्लाइड्स पे देख रहे थे तो ये तीनों वर्ड आए थे या नहीं? यस सर. ओके, तो नेविगेशन मैसेज में ये तीन चीजें होती हैं. इसका एक पार्ट जो है वो रेंज के कैलकुलेशन में थोड़ा सा यूज होता है, बाकी दो पार्ट है वो जीपीएस का सैटेलाइट का पोजीशन बताता है. सिमिलरली यही चीज यहाँ पे भी है, इसमें भी क्लॉक करेक्शन एल्मनेक एंड एफेमेरिस होती है. तो ये नेविगेशन मैसेज सेम, बट एक बार ये इस फ्रीक्वेंसी पे आती है, एक बार इस फ्रीक्वेंसी पे. आप ऐसा समझ लो कि यहाँ पे कोई गाना बज रहा है, वही गाना दूसरे फ्रीक्वेंसी पे भी बज रहा है. मतलब 98.3 पे जो गाना बज रहा है वही 95.8 पे भी बज रहा है, 95.3 या 1 जो भी है उस पे बज रहा है. सेम इन्फॉर्मेशन ऑन टू डिफरेंट फ्रीक्वेंसी. आपने यहाँ चेंज किया तो जो गाना वही दूसरे पे गए, दूसरे फ्रीक्वेंसी पे, तो वहां पे भी वही गाना. दिस पार्ट इज यूज फॉर लोकेशन ऑफ द सैटेलाइट, व्हाइल दिस इन कंजंक्शन विद सीए कोड इज यूज फॉर फाइंडिंग आउट द रेंज. सो there are two information here, P code and navigation message. On L1 there is CA code, P code and navigation message. The navigation message is consisting of all this. So RB code, what are the carrier frequencies of GPS GPS satellites? Answer. Yes, answer, answer. What are the carrier frequencies transmitted by the GPS satellites? What data is transmitted on L1 and L2? सर L1 में होगा नेविगेशन मैसेज, CA कोड, P कोड, L2 में होगा P कोड और नेविगेशन मैसेज. ओके गुड. CA कोड इज यूज्ड बाय किनके लिए होता है वो? हु इज यूजिंग ओनली द CA कोड? CA कोड फॉर सिविलियंस. CA कोड फॉर सिविलियंस. एंड द P कोड? डिफेंस. वेरी गुड, डिफेंस सर्विसेज. बट डिफेंस सर्विसेज नॉट ओनली यूज दिस, दे आल्सो यूज CA कोड. दोनों यूज करते हैं. बट ये तो दोनों में कॉमन है, इसलिए इसको अगर छोड़ दें तो यूजिंग CA कोड जो सिविलियंस के लिए है, द सर्विस दैट द GPS इज प्रोवाइडिंग इज नोन एज SPS, स्टैंडर्ड पोजीशनिंग सर्विस. CA कोड से हमें क्या मिलता है? स्टैंडर्ड पोजीशनिंग सर्विस. स्टैंडर्ड मतलब बहुत अच्छा नहीं, बहुत खराब नहीं, कितना ठीक है, ठीक ठाक मिल रहा है. व्हाइल P कोड ऑन द अदर हैंड प्रोवाइड्स अस और डिफेंस सर्विस है समथिंग कॉल्ड PPS, प्रिसाइज पोजीशनिंग सर्विस. सो GPS में दो सर्विसेज अवेलेबल है, एक SPS एक PPS. अब नक्शन में बोलेंगे, जो हम CA कोड इसको यूज करता है, P कोड उसको करता है, तो अब हम नक्शन में क्या बोलेंगे कि GPS इज प्रोवाइडिंग टू काइंड्स ऑफ सर्विसेज, SPS एंड PPS. SPS यूज बाय सिविलियन एंड PPS यूज बाय डिफेंस सर्विसेज. हाउ डू वी गेट इट? SPS इज कमिंग टू अस बाय वे ऑफ CA कोड ओनली, व्हाइल PPS इज कमिंग बाय वे ऑफ P कोड एज वेल एज CA कोड. Okay, so there are two services provided by the GPS system. We are using SPS, standard positioning service. Single frequency, CA code. PPS, dual frequency, both the kinds of code, CA code and PPS. सर जो हम बात कर रहे थे L1 और L2 की, L1 में हमारे पास CA code भी है, P code भी और navigation message भी है, तो वो defense use करेगा या civilians use करेंगे उसको? हम L1 पे जो information आ रही है CA code सिर्फ उसको कर सकते हैं. P code is encrypted. तो हम रिसीव करके भी उसमें कुछ नहीं कर सकते, वो कोडेड लैंग्वेज में आ रहा है. उसके ऊपर आएंगे तो बात करेंगे और आगे कि व्हाट इज, अभी अभी अगला वही बात होगा कि CA कोड चीज क्या होती है, पी कोड चीज क्या होती है, कैसे यूज होता है. विल बी टॉकिंग अबाउट ऑल दैट. ठीक है ना, अभी बात करते. सो टॉकिंग अबाउट द CA कोड, ये CA कोड है क्या? बेसिकली दीज आर डिजिटल इंफॉर्मेशन.
डिजिटल मतलब जीरो एंड वन, बाइनरी कोड। बाइनरी कोड मतलब दो वैल्यू, बाइनरी मीन्स ट्विन, एक जीरो एक वन। सो बाइनरी कोड इज बेसिकली कंपोज्ड ऑफ जीरो एंड वन। बाइनरी मीन्स बाय मीन्स टू, तो दो ही वैल्यू होती है, कुछ भी जो हम बात करते हैं वो जीरो एंड वन में ही होता है। दिस जीरो एंड वन आर नोन इन द जीपीएस लैंग्वेज एज चिप्स। सो सीए कोड इज अ डिजिटल इंफॉर्मेशन ट्रांसमिटेड विच इज बाइनरी कोड इन द फॉर्म ऑफ जीरो एंड वन कॉल्ड चिप्स। This CA code, as we already know now, that it is transmitted over L1 frequency by phase modulation. अगर carrier frequency है तो sorry, उसके ऊपर information डालनी है. Information is the CA code, which is in the form of 0 and 1. कैसे डालेंगे? Using phase modulation. It is transmitted. So TX करते हैं. Transmitted at the rate of, जब digital signal होती है, तो we always talk about the speed of transmission. अगर 0 and 1 आ रहा है, तो कितने 0 and 1 एक second में आ रहे हैं? What we call bits per second. Speed, जो आप बोलते हैं कि internet की speed मेरी कम है, मतलब क्या? Less number of 0 and 1 coming your way through the internet. अगर high speed बोल रहे हैं, मतलब क्या? More number of bits, more number of 0 and 1 being received by you. आप बोलते हैं download speed, upload speed अलग अलग है. उसमें साथ में बोलते हैं कि एमबीपीएस भी बोलते हैं, कितना स्पीड है. सो ऑल दैट इज बेसिकली ट्रांसमिशन स्पीड. सो दिस सिग्नल इज ट्रांसमिटेड एट द रेट ऑफ 1.023 एमबीपीएस मेगाबिट्स पर सेकंड. मेगा मतलब क्या? 10 to the power 6. ठीक है, दैट मीन्स इन 1 second, in 1 second, these many bits are transmitted. That means it is like this. In 1 second, these many bits are transmitted. Ekai, dhai, sakra, hajar, dasar, lakh, das lakh. 10,23,000 bits are transmitted in 1 second. That is the transmission rate. In 1 second, abhi humne baat kiya ki itne megabits hai. Let us say this is 1 second का time. So इसमें इस 1 second में how many zeros and ones are transmitted? Is it this number? Okay. तो इसमें कुछ time भी लगा होगा. 1 second में अगर इतना, मान लीजिए अगर omit करते हैं, 1 second में अगर इतना in 1 second और 10 to the power 6 bits are transmitted in 1 second. तो एक बिट ट्रांसमिट करने में कितना लगेगा? 10^-6. That means ये एक का टाइम हो गया, एक बिट का टाइम हो गया. This is called microsecond. 10^-6 is called micro. 10^-6 is called mega. Divide करके देंगे तो that is micro. So that is giving us the chip length. Chip length is 1 microsecond. Now we are also saying that there are 0 and 1, 1, 1, 0, 0 ऐसे जो transmit हुए थे, इसका time जो था that was 1 microsecond. But we also know now that in 1 second distance traveled by the radio wave will be how much in 1 second? How much of distance traveled by the radio waves in 1 second? Radio wave की speed is the speed of the light. 3 × 10^8 meters. इतना distance is occupied by 10^6 zeros and one. इसमें जो 0 and 1, 1, 1 है, how many of them are there? This many. तो distance covered by one of them will be how much? कहने का मतलब कि 10^6 bits are covering a distance of 3 × 10^8 meters. तो एक बिट कितना डिस्टेंस कवर करेगा?
भाई मेरे तो 3 × 10⁻¹⁴ है पागल एक गाड़ी लगी है, दो गाड़ी लगी है, तीन गाड़ी लगी है, ट्रेन है, ऐसे ऐसे है 300 meters अगर अगर यहाँ से यहाँ 40 meters है तो एक कितना कवर कर रहा है 10 meters अगर यहाँ पे 10⁻¹⁰ सॉरी अगर डिस्टेंस कवर्ड बाय देम इज 3 × 10⁻¹⁰ है क्या करो 8 meters और इसमें 10⁻¹⁶ गाड़ियाँ लगी हुई हैं तो एक गाड़ी कितना जगह लेगा 3 × 10⁻¹⁪ 300 हो गया कि नहीं ये सर 300 meters इसको इसको डिवाइड करेंगे तो 10⁻¹⁶ होगा ये जाएगा तो 2 बचेगा दैट इज 300 meters लेकिन थोड़ा सा स्पीड जो है वो एग्जैक्ट इतना नहीं होता थोड़ा कम होता है सो वी टेक इट टू बी 293 meters और नंबर ऑफ वेट्स भी ज्यादा है तो थोड़ा सा कम डिस्टेंस है सो द सेम चिप लेंथ व्हिच इज ऑफ 1 microsecond इन टर्म्स ऑफ टाइम द डिस्टेंस कवर्ड बाय दैट ये टाइम यहां से यहां का टाइम इज 1 microsecond बट द डिस्टेंस ट्रैवल्ड इन दैट टाइम इज हाउ मच 293 meters देन दिस आर द बिल्डिंग ब्लॉक्स 1 0 1 1 हो गया ईंट मिल गई हमें ईंट के बारे में समझ में आ गया कि ईंट इतना चौड़ा है इतना बड़ा है अब इस ईंट को मिला के दीवार बनानी है सो वन कंप्लीट सी एकोड इज 1023 chips एक दीवार बनाने में एक कंप्लीट कोड बनाने में कितने चिप्स लगते हैं How many chips are required to make one code? 1023 chips. मतलब ऐसा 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 1000 chips होंगे that will make one CA code. One of them, 10 was 1 microsecond. ऐसे ऐसे अगर 1000 होंगे तो ये 1000 से multiply होगा कि नहीं? एक CA code का length कितना होगा? अभी जो हम बात कर रहे थे कि एक जो व्हील है एक जो डब्बा है दैट इज 1 microsecond ऐसा अगर यहाँ पे 1023 हो तो ये डिस्टेंस कितनी होगी विल इट बी दिस इनटू दिस 300 किलोमीटर सर होगी कि नहीं सो रफली इसको मान लेते हैं 1000 ही मान लेते हैं तो एक कंप्लीट सीए कोड इज कंपोज्ड ऑफ 1023 चिप्स एंड द सीए कोड लेंथ इज 1 millisecond एक माइक्रोसेकंड मतलब 10⁻⁶ मल्टीप्लाइड बाय 10⁻³ 1000 कितना हो गया 10⁻⁻³ हुआ या नहीं कंफ्यूजन हो रहा है सब ऊपर से उड़ रहा है आना बोलोगे कुछ सर आपने बताया कि एक सीए कोड में 1023 चिप्स हैं सर एक सीए कोड में 1023 चिप्स लगते हैं मतलब 0 एंड 1 लगते हैं सर हमने एक चिप की लेंथ निकाली थी 293 मीटर सर हाँ तो सर डिस्टेंस आपने पूछा था या टाइम पूछा आपने दोनों चीज है ना जो 293 मीटर था इट इज आल्सो इन टाइम 1 माइक्रोसेकंड व्हिच इज इक्वल टू 293 मीटर करेक्ट सर करेक्ट मैं यहां से अगर मुझको कोई पूछे कि ऑफिस कितना दूर है अरे आधे घंटे का रास्ता है मैं डिस्टेंस को टाइम में बताता हूं कि नहीं कीपिंग स्टैंडर्ड काइंड ऑफ स्पीड ये भी बोलता हूं कि कंडीशन शाम को 1 घंटे लगते हैं सुबह जाता हूं तो 40 मिनट लगते हैं सही है तो मैं डिस्टेंस को टाइम में बताता हूं या नहीं इफ द स्पीड इज नोन इफ द स्पीड इज स्टैंडर्ड देन आई कैन टॉक अबाउट डिस्टेंस इन टर्म्स ऑफ टाइम तो एक का लेंथ का टाइम है 1 माइक्रोसेकंड और स्टैंडर्ड स्पीड से एट व्हाट स्पीड स्पीड ऑफ लाइट इट कवर्स 293 मीटर तो हमें दोनों को 1000 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो सीए कोड का टाइम निकल जाएगा सीए कोड का डिस्टेंस निकल जाएगा तो अभी हमने बात करी है किसका माइक्रोसेकंड का हम टाइम को बोलेंगे तो मिलीसेकंड टाइम बताया इसमें जो हमारा डिस्टेंस होगा दैट विल बी समथिंग लाइक 300 किलोमीटर मतलब 1000 So, one complete code is of 1023 chips, which make it to be 1 millisecond. The CA code length is 1 millisecond, which in terms of distance is approximately 300 kilometers. Why? Because 1023, itne to chips hai, and each chip is 293 meters, so it is approximately 300,000 meters, which can be taken as 300 kilometers. मैं अगर बोलूं डॉट तो आपने पहले डी सुना बाद में टी सुना मतलब डी आपके पास पहले पहुंची बाद में टी पहुंची तभी तो पहले डॉट आप सुन रहे हो सही है कि नहीं सर
अगर मैं बोलूं डॉट तो आप ये डी उतना दूर चला गया कि नहीं, जब मैं टी खत्म कर रहा हूं। हां सर, अगर मैंने छोटा बोला डॉट तो डी यहां तक पहुंचा होगा जिस स्पीड से चलता है, डॉट बोला तो छोटी आवाज आपको आई क्यों, क्योंकि यहां से यहां डी पहुंचा, टी खत्म कर दी मैंने। वही अगर मैं बोलूं डॉट, जब टी खत्म कर रहा हूं तो डी यहां पहुंचा हुआ है। तो देयर इज अ डिस्टेंस ट्रैवल्ड बाय द फर्स्ट लीडिंग एज ऑफ द वेव व्हेन द एंड इज फिनिशिंग, द डिस्टेंस कवर हो रहा है। तो यहां जीरो जो भेजता है उसके लिए जीरो एक भेजने में 293 मीटर हो जाता है, और इसमें टाइम कितना लगता है, 1 माइक्रोसेकंड। बट ऐसे ऐसे 1000 टाइम्स जब रिपीट करेंगे तो वो डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, 1000 मल्टीप्लाइड बाय 1 माइक्रोसेकंड, एक बिट जो है वो 1 माइक्रोसेकंड। ऐसे 1000 करेंगे तो 1000 इनटू माइक्रोसेकंड हो गया नहीं, सो दैट इज 1000 इनटू डिस्टेंस कर दिया, 1000 इनटू माइक्रोसेकंड कर दिया, 1000 इनटू माइक्रोसेकंड इज इक्वल टू मिलीसेकंड, 1000 इनटू 300 मीटर्स और 293 मीटर्स इज 300 किलोमीटर। So that is structure of the CA code. Now, what we must know that this CA code is used for ranging purpose. The CA code is used for finding out the range when we are having the receiver here and the satellite is here. Yes, satellite CA code transmit करता है और इससे हम range निकालते हैं, इससे भी निकालते हैं, दूसरा satellite number 2 है उसका भी निकालते हैं, number 3 है, number 8 है, 24 satellite है, कोई भी हो सकता है, सबसे range निकालते हैं। So सब का CA code is separate. सर का सीए कोड इज देयर व्हिच इज डिफरेंट फॉर ईच ऑफ देम, सर के कोड अलग होते हैं, ईच सैटेलाइट इज हैविंग सेपरेट कोड व्हिच कैन बी यूज्ड टू आइडेंटिफाई द सैटेलाइट्स ऑल। जब मैंने एक रिसीव किया कोड रिसीव किया, मैंने मुझको पता चल गया अच्छा ये सैटेलाइट नंबर 2 है, एक और सिग्नल आ रही है उसका कोड रिसीव किया मुझको पता चल गया सीए कोड नंबर सॉरी सैटेलाइट नंबर 8 है। क्यों? क्योंकि जीपीएस के मेमोरी में, इसके मेमोरी में 24 सीए कोड पहले ही होते हैं, इसके डेटाबेस में 2400 सैटेलाइट का सीए कोड है। जब ये कुछ रिसीव करता है तो इससे मैच करता है कि मेरे पास कौन कौन सा है, अच्छा ये 8 नंबर वाली कोड, तो द कोड ट्रांसमिटेड हियर इट मैचेस विद द रिसीवर आई मीन द डेटाबेस एंड कैन बी यूज्ड टू आइडेंटिफाई द सैटेलाइट। एंड फाइनली रेंज कैलकुलेशन यूजिंग टाइमिंग एंड रेंज, वो अगला टॉपिक आएगा जब हम पी कोड और नेविगेशन मैसेज बात कर लें। सो डिड वी अंडरस्टैंड व्हाट इज सीए कोड, थोड़ा थोड़ा? Yes, sir. Good. On the similar basis, there is also P code, but वो अगले क्लास में हम बात करेंगे। ऐसे ही वो भी 0 and 1 से बनता है, उसको भी चिप बोलते हैं। ट्रांसमिशन रेट थोड़ी ज्यादा होती है, 10 टाइम्स फास्टर चलता है, तो डिस्टेंस 10th हो जाती है, जो वो 293 मीटर था डिवाइडेड बाई 10, 29.3 मीटर हो जाता है। सिमिलरली जो 1 माइक्रोसेकंड था उसको डिवाइड करेंगे तो 0.1 माइक्रोसेकंड हो जाता है, तो उसका भी स्ट्रक्चर है इसी लाइन्स पे, थोड़ा सा चेंज हो जाएगा, लेकिन CA code is encrypted। वो हम रिसीव करके भी कुछ नहीं समझ में आएगा, जब तक हमारे पास पासवर्ड नहीं होगा तब तक हम यूज नहीं कर सकते। पासवर्ड किसके पास होगा? पी कोड का पासवर्ड किसके पास? डिफेंस सर्विसेज। और ये पासवर्ड हर वीक में चेंज होता है ताकि और कोई यूज ना कर सके, सिर्फ वही लोग यूज कर सके जो ऑथराइज। एक वीक में अगर किसी को मिल भी गया तो अगले बार 7 दिन के बाद बदल जाएगा कोड। सो वी विल सी दैट सीए कोड, वी विल ऑल्सो टॉक अबाउट नेविगेशन मैसेज, देन वी विल सी हाउ द रेंज इज फिक्स्ड, हाउ द पोजिशन इज टेकन आउट, then errors, etc. ठीक है, बाय बाय।